गुड मॉर्निंग गाइस। वाह, ये देखो हमारी ऑटो रिक्शा। वाह, कैसे चल रही है। वाह, हमारी कार। वाह, जंबो कार। वाह, उसके बाजू में कौन खड़ा है। वाह, जिराफ और ये है गोट। ये शेर है। वाह, हमारी छुटकू गाड़ी। वाह, ये देखो। वाह, कैसे चल रही है। उसके बाजू में लाल भी है। वाह, ये लाल गाड़ी है। ओ ये तो चीता है। वाह, उसके बाजू में हिप्पो है। ओ देखो हिप्पो के नाक कैसी है। देखो वाह। ये हिप्पो कहाँ जा रहे हैं। ये गाड़ी तोड़ देगा। अरे रुक जा रुक जा। यहाँ पर रुक। ये हमारी ट्रेन है। वाह, छोटी सी 4-3 डिब्बों वाली। वाह, देखो हमारी ट्रेन कैसे जा रही है। वाह, इन दोनों को गिरा दिया। चलो इसको खड़ा कर दे। Okay. और क्या है। ये हमारा टर्बो। वाह, यहाँ पर कुछ है। यहाँ पर कुछ खोदना पड़ेगा। Okay. वाह, यहाँ पर कुछ दिख रहा है। वाह, क्या है। कुछ मोबाइल जैसे दिख रहा है। अरे ये तो एक फोन है। वाह, ये देखो। वाह, यहाँ पे फोन मिला हमें। वाह, चलो इसको टर्बो में रखते हैं। Okay. चलो चीता तुम भी आ जाओ। Okay. चलो हिप्पो तुम भी आ जाओ, तुम बहुत शरारती हो। Okay. चलो छुटकू गाड़ी आ जाओ। Okay. सबको कहाँ रखेंगे, हमारे पास तो जगह ही नहीं है। Oh no! कहीं पर तो रखना पड़ेगा। चलो टर्बो आगे चलो। वाह, आगे ट्रेन खड़ी है। वाह, पहले ट्रेन को साइड में करना पड़ेगा। इसके लिए हमें इस कार को हटाना पड़ेगा। चलो कार हटाते हैं। वाह, चलो ट्रेन बाजू हट जाओ। चलो टर्बो आगे चलो। वाह, चलो शेर तुम पीछे आ जाओ। हमें शेर को रख दिया। इसके ऊपर कौन आएगा। जिराफ। वाह, चलो जिराफ को यहाँ बिठा देते हैं। शेर गिर गया। इसे कैसे रखेंगे। चलो इसे यहाँ रहने देते हैं। चलो बकरी तुम भी आ जाओ, मतलब गोट। चलो टर्बो आगे चलो। वाह, छोटा सा वीडियो पसंद आया चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। सब्सक्राइब करो, सब्सक्राइब।